So the concept today is inflation index bond, and another is sovereign gold bonds. We've got a couple of things to be taken up today. Inflation index bond questions were used to be really important in our examinations a couple of years back. Currently, we haven't asked any question on inflation index bond, but this is for prudence. हम सेफ्टी के लिए कॉन्सेप्ट सीख लेते हैं, बिकॉज आरबीआई इज ऑल्सो नॉट इशूइंग दिस बॉन्ड्स नाउ डेज. दो इशू आए एंड देन देव आई थिंक दो इशू ही आए उनके एंड देन देव स्टॉप्ड इट. बट नंदीलेस ये कैलकुलेशन काफी इंटरेस्टिंग है, समझने जैसी है. दे आर ऑल्सो नोन एज कैपिटल इंडेक्स बॉन्ड. इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड कैटेगरी होती है, द कैटेगरी विच वी हैव राइट नाउ इन आर कंट्रीज इन कैपिटल इंडेक्स बॉन्ड्स. सो वी स्टार्ट. देयर इज अ क्वेश्चन, वी टेक दिस क्वेश्चन एंड वी अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड एंड देन विल मूव फर्दर. इजी है. सो कन्वेंशनल बॉन्ड्स the maturity value is face value. The coupons are in the range of 7 to 9%, generally by a small margin over the expected inflation of the period of bond. So conventional bond mein yahi hota hai, right? So they quote a coupon rate and we get that interest. However, inflation risk usme bana rehta hai, because if inflation is more than the coupon rate suggested, then we lose the purchasing power. So that is the conventional bond. Now the new one which we have understood today is inflation index bond. So the maturity value is indexed to inflation, because the concept we are understanding correctly known as capital indexed bond. The coupons are small, that is 1.4 to 1.5%. Usually hamare case mein to 1.5 hi tha, but are paid every year on the indexed face value. So why it is known as capital indexed bond means आपका जो capital है that is indexed every year with inflation, and that on that inflated value you are paid interest. Let the interest be small, that is known as real interest. But yes, at the end of it you are redeemed a value that is inflated value, not the original par value. So it is a capital indexed bond. And the interest rate received on capital index bond is also at times known as real interest rate. In CFA curriculum, we always call it real return. So this interest is always real. That's what we mean. Chalo, aage badhte. This is the typical screenshot taken from RBI's website. Ye maine khud nahi banaya, copy paste kiya hai. Typical illustration says that somebody had made investment in inflation index bond on 28 May 2013. Real coupon, see RBI also says real coupon is 1.5%. Base value jo maine invest ki, that was 100, and that's it for the first year. Maine seen investment kiya, wo khatam ho gaya. Now for the first year, are Prakash is in. So for the first year, inflation happened to be, say for example, 6%. Unhone hume ye pre-calculate karke diya hai. So original value was 100. Say after a year that 100 value has been 106. That means we can understand ki 6% inflation unhone assume kiya. Now understand, when it comes to payment of interest, interest isn't calculated on 100 rupees. It is calculated on 106. That is the inflated value of 100. Dekho index ratio bhi diya hai. So that is 1.06. That is 6%. So interest is now calculated on 106. So dekho 106 pe 1.5%, 1.5% happens to be 1.59. Fine. Now next period ratio has been 1.12. That means isko humne aage badhaya. Theek hai? This further inflated. Like in our exam, we are mostly given the constant inflation to ensure simplicity. Right, so this is how you can understand ki inflation hamara badhte ja raha hai, us tarah se principal value ya capital value badhti ja rahi hai, and every year interest is calculated at the rate of 1.5%. Ye rate constant hai, but the amount on which it is calculated isn't constant. It keeps on changing year on year. Right, so dekho interest bhi hamara badhte gaya. So ye primary understanding clear sabko. Look at maturity value. Having
से रिसीव्ड कूपन फॉर दिस इज टिपिकली 10 ईयर प्रोडक्ट. ये मैं आपको बताना ही भूल गया कि ये प्रोडक्ट जो है वो 10 साल का होता है, इट्स अ 10 ईयर प्रोडक्ट. नाउ इन्फ्लेशन हैज बीन कैलकुलेटेड फॉर ऑल द ईयर्स और लास्ट में जब हम पहुंचे सो कैपिटल इन्फ्लेटेड हो गई 160. सो लास्ट ईयर कूपन वॉज पेड ऑन 160 एंड रिडम्पशन इज नॉट 100, इट इज 160. So against an initial investment of 100, what you've got is 160.2. Correct? Clear? Yes, sir. Yes, sir. Or apart from that, during the 10-year, person will receive coupon payments. Coupon payments, yes. These are all payments. This will be credit to your account. ये product, sir, ऐसे समझ में समझे हम. तो दिस इज बेनिफिशियल टू इन्वेस्टर, मतलब ये बहुत लुक्रेटिव प्रोडक्ट है. नॉट मच, एक दो पॉइंट मैं आपको बता देता हूं. लेट अस कंप्लीट दिस प्रोडक्ट फिर हम कंक्लूजन पे आते हैं, बट योर क्वेश्चन इज रियली वैलिड. नाउ सी कि यहां पर हमने राइजिंग इन्फ्लेशन देखा और उसकी इंपैक्ट ली. सो बट इसमें ऐसा भी तो हो सकता है ना कि लाइक देयर इज अ ईयर इन विच इन्फ्लेशन हैज बीन नेगेटिव or say we have got decreasing inflation. So initially inflation badhte gaya, speed kam hote hote kam hone laga. So now this is actually the deflationary period which we are getting into. Aur ya to disinflation ki bhi baat kare to bhi yahan par reflect ho sakta hai. So now in this period what is happening ki maan lo ki inflation aapka negative hone laga. So it is now falling down. So at times maan lo yahan kahin pe aapki principal value 95 ho gayi. With negative inflation taking into consideration, तो आपका जो coupon payment होगा, that will be paid on 95. That is not going to be on 100. However, maturity is protected to be 100 in this arrangement. आपको maturity पे 100 रुपए से कम नहीं मिलेगा, कुछ भी हो जाए. So that is the essential concept they highlighted in this particular case. Correct? ये clear हुआ? Yes. So yes, in the 10 year period inflation ki impact completely capture ki jati hai. Let it be increasing inflation, decreasing inflation ya to negative inflation, sab kuch yahan par consider hota hai. But yes, your redemption value has been protected to be 100. Correct. So ye pura arrangement clear hua aapko? Yes sir. Yes. Okay, so bahut simple arrangement, it doesn't require a lot of detailing to understand it. हाँ, अब नाउ कमिंग बैक टू द क्वेश्चन कि इज इट अ वंडरफुल प्रोडक्ट टू इन्वेस्ट इन. सो कुड बी, आई कैन से कि कुड बी बेटर देन एफडी. रीजन नंबर वन, बिकॉज एवरी टाइम यू आर अर्निंग अ रिटर्न विच इज बेटर देन इन्फ्लेशन. एफडी में सबसे बड़ा पंगा क्या होता है कि से फॉर एग्जांपल आज मैंने एफडी कर दी, लाइक 5% इज दी रेट ऑफ इंटरेस्ट जिसपे मैंने एफडी कर दी. अब यहाँ पर ये पॉइंट पे इन्फ्लेशन कम है, सो रेट्स हैव बीन लेस, बट मैंने एफडी की, उसके बाद इन्फ्लेशन बढ़ना शुरू हो गया, देन आई हैव अर्नड व्हाट एक्चुअली द नेगेटिव रियल रेट, दैट इज मेरा परचेसिंग पावर तो कम हो गया. सो फ्रॉम दैट एंगल, सो इफ आई एम मेकिंग 10 ईयर एफडी एंड आई एम बाइंग 10 ईयर inflation index bond, so inflation index bond happens to be better when I am much more vulnerable to inflation risk. Aur abhi to yes, India mein to inflation risk ko hume consider bahut heavily karna hi chahiye. Another thing is that taxability angle. So let me also explain the taxability angle. Because you are receiving lesser coupon, aapka taxability kam hoga. Aur maturity pe, like आपको 100 के सामने 160 मिला तो भी आपका टैक्सेशन कुछ नहीं आएगा, बिकॉज इट हैज इंक्रीज विद इन्फ्लेशन. सो इफ यू टॉक अबाउट कैपिटल गेन्स, कैपिटल गेन भी यहाँ पर नहीं है, टैक्स नहीं आएगा आपका इसमें. सो दिस कैन बी मच मोर टैक्स इफेक्टिव एज वेल कंपेयर्ड टू एफडी. हाँ, बट एफडी का रेट इससे थोड़ा ज्यादा होना चाहिए, बिकॉज दिस इज सोवरेन, ये सेंट्रल गवर्नमेंट वाला प्रोडक्ट है. जबकि FDs are bad, so FDs give you better return opportunity. Let us look at this question based on the concept of inflation index bond. In order to meet
the goal of higher education of his son, after 15 years, a person chooses to invest in two series of inflation index bonds, each having 10-year maturity period. As I said, kiske 10 saal ki maturity hoti hai. One series is to be invested immediately and another after 5 years. A sum of 10 lakh is invested in the first series, while the invested sum is increased to 15 lakh in the second series. So, aaj se jo hum invest karne wale, we are going to invest 10 lakh in that. And after 5 years, the one which we are going to start, therein we are going to start with 15 lakh. The real coupon is 1.5%, while the average inflation over the entire period is estimated to be 5%. Right, so jo maine aapko bataya tha ki if it is at all it is asked in examination, they will give us a constant estimated inflation rate. Because jab main estimate karta hu to mujhe constant rate assume karke chalna chahiye. That is easy for calculation as well. Haan, but aisa bhi pooch sakte hai ki like for initial 5 years we are estimating 5% inflation, post that 4% inflation, to hame do stages mein karni padegi calculation, nothing much. The coupon to be received and the maturity proceeds of individual bond series are invested in risk-free instruments at 6%. Now, this is very interesting part of the question, that whatever interest we receive is going to be reinvested in risk-free product. Apart from that, there is one more bond which we shall be investing after 5 years. So, wo 15 saal ke baad mature hoga. Ultimately, money is needed after 15 years. The bond which I am buying right now is going to mature after 10 years. So, wo 10 se 15 saal ke liye bhi investment hoga risk-free rate pe. What would be the extent of accumulation for the higher education goal? So, iska timeline hum draw karte hain. Ye question clear hai na sabke paas? You have this question in notes as well. So, main fatafat apne blank screen pe shift kar deta hun. सर कूपन रेट रीइन्वेस्ट नहीं हो रहा है ना इसमें हो रहा है कूपन इज आल्सो गेटिंग रीइन्वेस्टेड एट 6% यू कैन रीड सो वैसे तो मजेदार क्वेश्चन है सो फर्स्ट बॉन्ड विल मैच्योर एट द एंड ऑफ 10th ईयर जिसमें हम कितना इन्वेस्टमेंट करने वाले 10 लाख सो 10 लाख की मैच्योरिटी होगी यहां पर ठीक है अनदर बॉन्ड व्हिच वी आर स्टार्टिंग एट द एंड ऑफ 5th ईयर तो उसकी मैच्योरिटी कब होने वाली है Right, so yahan se maine investment kiya kitna 15 lakh. So that will mature here. Theek hai? Ye basic timeline hai. Moving further, what I can see is ki yahan par beech mein jitne bhi coupon aa rahe, wo sab ke sab risk rate se reinvest ho rahe. Another thing is that कि यहां पर जो मेरे पास मैच्योरिटी वैल्यू आई 10 साल के एंड पे विच इज फर्दर गेटिंग री इन्वेस्टेड एट विच रेट रिस्क फ्री रेट राइट और मुझे इसकी मैच्योरिटी वैल्यू टोटल एक्यूमुलेशन और इसकी मैच्योरिटी वैल्यू दैट इज द एक्यूमुलेशन सो आई हैव टू फाइंड आउट द टोटल एक्यूमुलेशन एट द एंड ऑफ 15th ईयर इजी क्वेश्चन है चलो एनी कंफ्यूजन हियर विद दिस टाइमलाइन एग्जीक्यूट करते बट ये ब्रॉड टाइमलाइन पे किसी को कुछ प्रॉब्लम नो नो ओके Perfect. Move further. And let us reach to 10th year end with the first bond. This kind of interest is very interesting. 1, 2, 3, 4, this way. And initially, maan lo, 10 lakh leke karna hai, to 10 lakh se bhi kar sakte hai. If I want to simplify the question, to main aise bhi le sakta hun ki ek bond ki face value 100 hai. Chalo, there is a bond which is having a face value of 100. तो एक बॉन्ड के लिए लेके काम करते हैं फिर उसको मल्टीप्लायर इफेक्ट दे देंगे सो 10 लाख रुपए में कितने बॉन्ड आएंगे वैसा करके हम ले सकते हैं सो फॉर सिंपलिसिटी सेक आई एम टेकिंग 100 ओके अब मुझे इन्फ्लेशन क्वेश्चन में कितना दिया है सो मैं यहां पर लिख रहा हूं कैपिटल वैल्यू विद इन्फ्लेशन सो फर्स्ट ईयर के एंड पे आई हैव स्टार्टेड विद 100 इन्फ्लेशन इज 5% तो मुझे कैपिटल वैल्यू कितनी हो गई 105 और उस पे इंटरेस्ट 1.5% से कितना हुआ वन पॉइंट फाइव सेवन है ना
ठीक है ठीक है. सेकेंड ईयर कैपिटल को फिर से इन्फ्लेट करो. सो 105 शुड बी इन्फ्लेटेड विथ 5%. कूपन रेट छे 1.5 तो 1.57 आयो 1.5750 बस ये क्या कोई चा पछी सर नथी हेलो हाँ तू ध्रुव बोल बोल ध्रुव सेकंड वैल्यू कितनी आ रही है हमारी 105 इन्फ्लेटेड 110.25 110.25 एंड उस पे फिर से 1.5% 1.6537 ठीक है. अब थर्ड ईयर बताओ मुझे. तो वैसे तो ये कांस्टेंट 1.5 से ही ग्रो हो रहा है ना. ये तो 10 साल तक करना है
Now what I can see is ki jo mera pehla interest tha 1.57. Now see, the capital has increased with 5% aur uspe 1.5% constant hai hamara. So this interest is also growing at the rate of 5% year on year. You can cross check. Right, this is also growing at the rate of 5% kyunki ye mera capital jo hai wo 5% badh raha hai. So in capital increase is at 5%, uspe 1.5% main gin raha hu, then 1.5 is constant rate. So fact is my interest is also growing at the rate of 5%. Understandable. So this is how mujhe ye pata chal gaya that interest is the concept of growing annuity. Interest is the concept of growing annuity. Clear? Yes. So ab mere liye aasan hai, mujhe karna kya hai. So I can once again share the timeline with you. Zero se leke mujhe sabse pehle 10 ke end pe pahunchna hai. Then mera final maturity 15th pe hai. Accumulation is needed on 15th. There is one more bond which is starting at the end of 5th year. Aur usko bhi mujhe yahan tak pahunchana hai. So pehle I'll reach from 0 to 10. फिर आगे हम बढ़ते हैं. So to find out first accumulation at maturity, wherein it has been clearly suggested in the question कि जो भी coupon आएगा that will be reinvested at risk-free rate of return. ठीक है यहाँ तक. और हमने face value के assume की थी bond की 100 rupees. So we're working on 100 rupee face value. Move further. Let us first of all find out maturity value of this bond. Fir interest ki baat karte hain. Let us find out maturity value of this bond. So present value is equal to 100. N is equal to 10. Inflation suggested to us is 5% constant. And let us find out future value. How much is it? 162.88. This is the maturity value of the bond. True? अब आगे इंटरेस्ट की बात करते हैं. नाउ आई कैन सी दैट इंटरेस्ट व्हिच इज ग्रोइंग एट द रेट ऑफ 5% ईयर ऑन ईयर इज गेटिंग रीइन्वेस्टेड एट अ रिस्क फ्री रेट. सो इजंट इट अ कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोइंग एन्युइटी व्हेन माय इंटरेस्ट इज ग्रोइंग एट 5% एंड गेटिंग रीइन्वेस्टेड एट 6%. सो लेट्स सी, आपको ठीक लगे तो मुझे बताइएगा. सो फर्स्ट इंटरेस्ट इज 1.57. सो व्हाट एम आई डूइंग इज 1.57 into 1.06 raised to 10, 1.05 raised to 10 minus 1.06 raised to 10, divide by 0.05 minus 0.06. और ये एंड मोड में ही रहेगा. बताओ तो ये ठीक किया है मैंने? आगे पीछे हुआ है ना सर? वो मैं ठीक लिख रहा था, फिर मेरा ही रेट समझने में थोड़ा गड़बड़ हो गया. सो इसको मैं करेक्ट कर देता हूं. लेट मी करेक्ट दिस. यहां पर भी करेक्ट करना पड़ेगा. जस्ट सो इट इज 1.06. इन्वेस्टमेंट रेट हमारा 6% है. सो दैट इज व्हाई मेरा 5 और 6 आगे पीछे हो गया पढ़ने में. एंड दैट इज 1.05 रेस टू 10. It is 25.42. अच्छा, so अब मुझे ये बताओ कि ये तो क्या हो गया? It is accumulation through interest. Accumulation through interest or with reinvestment, right? And maturity value हमने कितनी ढूंढी थी? 162.89. ठीक है. So total बताओ मुझे. One eighty-one. 0.31. This is the value of 100 rupee bond at the end of 10th year. Barabar na? This is at the end of 10th year. Correct? Yes, sir. If I go back to timeline, mujhe ye value kahan par mil gaya? Yes, sir. I have reached here. Theek hai? Ab This is the value which is further to be reinvested for 5 more years at the rate of risk-free rate as suggested in the question. Yes, sir. Okay, chalo. Isko hum PV le lete. Let's take this value as PV.
n is equal to 5, रेट हमारा यहां पर क्या होगा, रिस्क फ्री रेट, नो ग्रोथ रेट, एंड फाइंड आउट एफ वी 251.99. सो फाइनली ऑन द टाइमलाइन आई वुड बी हैविंग 251.99 एट द एंड ऑफ 15th ईयर इफ आई हैड स्टार्टेड इन्वेस्टिंग 100. क्लियर यहां तक सबको? क्लियर है ना? यस सर. मूव फर्दर और इसको हम समझते हैं, फिर से बैकवर्ड्स आओ और हम यहां तक पहुंच गए, ठीक है. सो दैट इज एक्यूमुलेशन नंबर वन, डन. नाउ एट द एंड ऑफ फिफ्थ ईयर आई एम इन्वेस्टिंग इन अनदर सीरीज ऑफ बॉन्ड्स. फिर से अगर यहां पर मैं 100 रुपए की फेस वैल्यू पे ही काम करूं, सो वैल्यू मेरी कुछ डिफरेंट होगी 188 से या सेम होगी? सेम होगी सर, क्योंकि कांस्टेंट है इंटरेस्ट रेट और दोनों. सब कुछ देखो, अब यहां से फिर से मैं 5 साल के एंड से शुरू करता हूं, तो मेरी स्टार्ट वैल्यू 100 ही होगी ना. दिस बॉन्ड इज ऑलवेज गोइंग टू कैरी फेस वैल्यू ऑफ 100. तो इसमें कंफ्यूजन क्या हो सकती है, क्या मुझे 0 से 5 के बीच का इन्फ्लेशन कंसिडर करना है? एब्सोल्युटली नहीं करना है, बिकॉज यू आर एनी वे इन्वेस्टिंग आफ्टर 5 ईयर्स. तो 5 ईयर के एंड, 5 ईयर्स से आगे जो इन्फ्लेशन रहेगा उसकी इफेक्ट आपको इन्वेस्टमेंट में मिलेगी. फाइन, सो दिस इज एन इम्पॉर्टेंट पॉइंट, नो मेजर प्रॉब्लम. बट एग्जाम में क्या ये सब चीजें थोड़ा माइंड में कंफ्यूजन क्रिएट करती है. सो इफ आई इन्वेस्ट After 5 years and the bond which is maturing at the end of 15th year, तो अगर 100 रुपए मैंने invest किए with constant inflation investment rate यहाँ पर, तो मेरे पास 188.31 ही होगा with 100 rupees. Clear यहाँ तक? कुछ confusion? Clear sir. Clear? सबको clear? Sir, if you don't mind, एक मिनट ये वापिस समझा दीजिए ना please sir. Yes yes, why not? Let us take this question to final computation. The final part of the question says that ki maine initially yahan par 100 rupees invest nahi kiye the, I invested 10 lakh. So 10 lakh divided by 100, ek bond maine 100 ka gina tha, into 188.31. Isko direct hi value mein likh dete hain, jisse hamara answer finally mil jaye. So that is 251.99. Such is the first value. So 10 lakh invested will become, sir, 25,19,900. This is the value of 10 lakh जो मैंने यहाँ से invest किया था. Taken care of. दूसरा और भी आसान हो गया. So that is I invested 15 lakh rupees and I worked with a bond assuming 100. तो कितने बॉन्ड्स लिए होंगे, तो आप इजीली काउंट कर सकते हो, 15,000 बॉन्ड लिए होंगे और एक बॉन्ड से मुझे कितना एक्युमुलेशन मिलेगा. सो 188.31. टेल मी द एक्युमुलेशन. 28,000, 28,24,650. हां सेम. सो दिस value number 1, value number 2, and such as the total. $53,44,550. Correct. That's it. Done. There we go. With question number 18, accumulation through SIP and de-risking by switching periodically for gradual utilization for gold. ये आखरी pattern हमारे पास बचा, कि wherein what has been said कि हम normally ऐसा समझते हैं कि individual मान लो 60 पे retire हो रहा है and now is at 55, so he should not be sitting with lot of equity, but at the same time we should not ask him to switch entirely at one go into debt. ये भी risky है.
सो व्हाट वी डू इज वी डू स्मार्टली कि 55 के एज पे हम थोड़ा पैसा शिफ्ट कर लेंगे डेट में, बाकी का इक्विटी में एक साल आगे बढ़ाएंगे, फिर उसमें से कुछ पैसा फिर शिफ्ट करेंगे. सो बस ऐसा ही कुछ हमें बताया गया है, सो दैट टू एंश्योर दैट एट द एज ऑफ 60 इज कंप्लीटली इन टू डेट या तो डिजायर्ड प्रपोर्शन ऑफ डेट. सो दिस इज स्विचिंग पीरियोडिकली फॉर ग्रेजुअल यूटिलाइजेशन फॉर गोल्स. इट इज नॉट एग्जैक्टली अ ब्लॉक पीरियड मैथड नहीं है जो हमने आगे सीखा था. इट इज सिंपली कि एक एज अटेन हो जाने के बाद कुछ परसेंटेज पैसा हम शिफ्ट करते जा रहे हैं इन द डिजायर्ड फंड. फाइन. सो यहां पर जो गोल है हमारा ये हॉलीडे एक्सपेंडिचर का है. सो हॉलीडे एक्सपेंसेस कॉस्टिंग टूडे 1 lakh, द कॉस्ट एस्केलेशन ऑफ हॉलीडे एक्सपेंसेस 7%. हॉलीडे एक्सपेंसेस रिक्वायर्ड एनुअली आफ्टर 20 years, a number of years for which holiday expenses required are 25 years. Strategy, the goal being aspirational, initially high risk is assumed by investing a fixed amount monthly in an aggressive asset allocation yielding 12% per annum for 15 years. Ab thoda mapping karo. Holiday expenditure required after 20 years. And it is required for how many years? 25 years. Total 25 saal ke liye chahiye after 20 years. See, goal being aspirational, what they have suggested is that we shall be investing at the rate of 12%, that is risky asset hai, for initial 15 years. Beginning at the end of 16th year, 30% accumulated funds are switched to defensive asset allocation yielding 8%. मीन्स 15 साल तक हमने इन्वेस्टमेंट किया एंड 16th ईयर के एंड से फ्रॉम द एंड ऑफ 16th ईयर वी शैल बी शिफ्टिंग 30% जो भी होगा उसका 30% हम सेफर साइड में शिफ्ट करते जाएंगे. फिर से 17 के एंड पे आएंगे. ऑल्टरनेट है या एवरी ईयर है वो पढ़ लेना जरूरी है. बिगिनिंग एट द एंड ऑफ 16th ईयर 30% ऑफ एक्युमुलेटेड फंड्स आर स्विच्ड टू डिफेंसिव एसेट एलोकेशन यील्डिंग 8% एवरी ऑल्टरनेट ईयर. ये भी लेना जरूरी होता है बिकॉज मेनी ऑफ द क्वेश्चन से एवरी ईयर एंड सम ऑफ द क्वेश्चन से अल्टरनेट ईयर अंटिल फुल स्विच आफ्टर आफ्टर 20 इयर्स. तो देखो पहला हमने स्विच किया 16 पे, 17 पे नो स्विच, 18 पे स्विच होगा, फिर से जो भी होगा उसका 30% हम साइड पे कर लेंगे, 19th पे कोई स्विच नहीं होगा और 20th ईयर के एंड पे सब कुछ जो भी है विल एंटायरली शिफ्ट टू डिफेंसिव. द हॉलीडे एक्सपेंसेस आर एनुअली ड्रॉन फ्रॉम दिस डिफेंसिव एसेट एलोकेशन. What amount is required to be invested every month in an aggressive asset allocation starting immediately? It's a good question. अच्छा question है. हम फिर से वही screen पे switch हो जाते हैं. आप तब तक question पढ़ लो अच्छे से. Timeline. So let's move further with designing the timeline. Zero से लेके सबसे पहले अगर हम ऐसे समझे तो 15 साल तक इन्वेस्टमेंट करना, इनिशियल 15 इयर्स इज इन्वेस्टमेंट, फिर उसके बाद 20th ईयर के एंड से विड्रॉवल होगा एंड दिस इज गोइंग टू गो ऑन फॉर हाउ मेनी इयर्स. 25 इयर्स का टोटल विड्रॉवल है. ये हमको क्लियर हो गया. नाउ दैट आई हैव टू मेक इन्वेस्टमेंट, तो इन्वेस्टमेंट करने के लिए सबसे पहले मुझे कॉर्पस चाहिए होगा. कितना इन्वेस्टमेंट करना है वो तो मुझे, और इन्वेस्टमेंट की टोटल वैल्यू क्या होनी चाहिए वो तो मुझे ढूंढना है. सो दैट कैन इजीली बी फाउंड यूजिंग दिस. आई हैव टू फाइंड आउट कॉर्पस फर्स्ट. वो स्टेप आसान है, हमको आता है, लाइक एस्टिमेशन ऑफ एक्सपेंसेस, पीएमटी लेके पीवी ढूंढो. सो दैट कैन बी डन. अच्छा, और इस और क्वेश्चन को पढ़ते जाते हैं धीरे धीरे. सो हमें 15 साल तक 12% पे इन्वेस्ट करना है. 15th ईयर के एंड पे मेरा कुछ एक्यूमुलेशन आ जाएगा, वो तो वन स्टेप में आएगा. बट 15th ईयर के एंड पे कुछ नहीं करना है. द फर्स्ट स्विच हैपेंस एट द एंड ऑफ 16. तो जो भी मेरा एक्यूमुलेशन होगा 15th के एंड पे उसको एक साल मुझे आगे बढ़ाना पड़ेगा. अभी भी हम 12% पे ही है एंड माय फर्स्ट स्विच इज हैपनिंग एट 16. अनदर स्विच इज हैपनिंग एट 18. नथिंग इज हैपनिंग एट 17. अनदर इज एट 18 एंड 20 पे फुल. अब ये क्वेश्चन
वैसे तो टाइमलाइन पे क्लियर हो गया मेरे में क्लियर कि कॉर्पस ढूंढना तो एकदम आसान है. लाइक इफ मैं यहाँ तक पहुंच चुका हूँ दैट मीन्स कॉर्पस ढूंढना मेरे लिए अब कोई मुश्किल बात नहीं है. सो आई विल एस्टिमेट द एक्सपेंस फाइंड आउट द कॉर्पस डन. बट इन्वेस्टमेंट कैसे करेंगे? कैन आई गो बैकवर्ड्स? बैकवर्ड्स जा सकते क्वेश्चन में 20 से फिर 19 पे गए फिर 18 पे गए फिर 17 16 15 ऐसे जाना पॉसिबल है? सर लग नहीं रहा. नो दैट्स नॉट पॉसिबल. तो इसमें हमें फिर से वो इन्वेस्टमेंट प्लानिंग की बेसिक मेथड याद करनी पड़ेगी दैट आई अज्यूम 1000 एंड गो अहेड विद दैट. ऐसे कुछ मुझे करना पड़ेगा तभी ताकि ये क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा बिकॉज इसमें बैकवर्ड आना पॉसिबल नहीं है. फाइन चलो तो अब तो आसान है क्वेश्चन. सो 1000 अज्यूम करके इन्वेस्टमेंट ढूंढना है. स्विचिंग तो कर लेंगे इट्स नॉट अ मेजर प्रॉब्लम. कॉर्पस भी ढूंढ लेंगे. चलो शुरुआत तो कॉर्पस से ही करनी पड़ेगी. सो पीवी इज इक्वल टू हाउ मच इज द एक्सपेंडिचर सजेस्टेड इन द क्वेश्चन? 100000 है ना? यस सर. 7% पे. प्रेजेंट वैल्यू ऑफ सच एक्सपेंस इज 100000 एंड दैट इज ग्रोइंग एट 7%. N is equal to 20. I by Y equal to 7 and let us find out future value. 386968. This is the yes, first such requirement. Now this shall be taken as PMT beginning mode. N is equal to 25. Seriously, ऐसा question मिल जाए तो मजा आ जाए. और ये inflation adjusted ही होगा ना. So I want real rate. कौन से दो rate का 8 और 6? And let us find out. PV. Sir, 8 and 7. 7? हाँ, इसमें 7 है क्यों? Right. Correct, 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 correct. PV. So it's 86,71,855. So it is 86,71,855. Is this the common answer with all of us? Sab yahan. Ye part to hamara khatam. Now we have to move further with investments. Ye sabse interesting part hai. वैसे इन्वेस्टमेंट प्लानिंग का बहुत बेसिक है. इट इज नॉट मच कॉम्प्लेक्स. बट क्या यहाँ तक पहुँचते पहुँचते इन्वेस्टमेंट का वो टिपिकल असेट एलोकेशन का स्किल भी थोड़ा कम हो जाता है. ठीक है चलो. सो पहले 15 साल तक तो हमें कुछ भी नहीं करना है एज एज वी सॉ इन टाइमलाइन. सो 1000 रुपये हम ले लेते हैं बिगिनिंग मोड में. एन इज इक्वल टू 180 डायरेक्टली लिखते हैं 15 × 12. आई बाय वाई इज मंथली नॉमिनल रेट of 12% and let us find out future value. Because as we know that all investment rates have been effective rates, so that has been the reason we have to do this. Correct. This is correct. So this is the accumulation at the end of ये अब लिखना बहुत जरूरी है कि ये पहुंचे कहां पर हम. So this is at the end of 15th year. Correct? ये ठीक है. अब मेरा पहला जो स्विच है वो कब हो रहा है? 16th के एंड पे या 16th के एंड पे? 15th के एंड पे है ना सर? नहीं, 16th. आप ही ने टाइमलाइन पे बताया 16th के एंड पे है. देखो पहला स्विच.
सो अब ये अमाउंट को मुझे एक साल आगे बढ़ानी है कौन से रेट से? 12 राइट, सो 16 ईयर के एंड पे मुझे ये अमाउंट लेके आनी है, सो दैट मींस इट इज टू बी मल्टीप्लाइड विद 12%, नो 12% ही है ना, 16 साल के बाद और यार 16th ईयर के एंड पे जब हम स्विच करेंगे देन विल शिफ्ट 30% टू विच फंड, दे कॉल इट डिफेंसिव फंड, बट अब तक तो 12% में ही सर एफवी है ना, एफवी 488 आ रहे हैं मुझे बिगनिंग में, आई गेस वो एंड मोड के लिए मुझे 488 नहीं, ये ठीक है अकॉर्डिंग टू दिस इज करेक्ट, ओके अब चेक करो, सो दिस इनटू 1.12 या तो एक साल के लिए पीवीएफ भी करो, व्हाटएवर इज कन्वीनियंट टू यू, बट आप 16th ईयर के एंड पे ये वैल्यू 5340 How much is it? 533040. ठीक है, अब यहां से हमारा नया काम चालू, because this we haven't done any time, ये पहली बार कर रहे हैं, and then we have a couple of more questions for this particular method. Split. इसमें से 70% तुम 12% में रखने वाले, और 30% will go to defensive. बताओ, चलो दोनों वैल्यूज बताओ मुझे, ठीक है 130 कर लेते हैं, एंड अदर वैल्यू 1 कर देते हैं, ठीक है, सो दिस आर दी दिस इज दी स्प्लिट, दिस आर दी वैल्यूज व्हिच शुड बी नाउ कैरीड फॉरवर्ड. अच्छा अब मुझे ये बताओ, ये 30% वैल्यू मैंने स्विच की, इसको क्या करना है, व्हाट टू डू विद दिस मनी सर? इसको वो डिफेंसिव फंड में ले जाना है ना, अब तो ये डिफेंसिव फंड में रहेगी टू बी कंपेयर्ड विद कॉर्पस, तो ये जो वैल्यू 16th ईयर के एंड पे है उसे मुझे कहां तक पहुंचाना है टाइमलाइन पे? 20 कितना इसका, मैं ठीक से पढ़ लेता हूँ, रेट पढ़ने में मैं जबरदस्त, अब बताते रहो, कुछ कुछ दिन ऐसे होते हैं कि कुछ कुछ वैल्यूज में लोचे ही होते हैं, आज रेट का दिन है, बताओ तो ये बिगिनिंग मोड पे ना, अब कोई भी मोड ले लो 217557 देखा मुक्तिराज भाई, कुछ एडवांस लेवल पे पहुंच जाते हैं ना तो बेसिक चीजों में कैसे डाउट्स आते हैं नहीं सर मुझे पता ही था बिगिनिंग में, लेकिन पीएमटी ना हो तो मतलब नहीं, ये होता है सर, बहुत होता है, कुछ क्वेश्चंस इतने जबरदस्त होते हैं, नॉमिनल इफेक्टिव, फिर एंड एंड में अगर कोई लाइक एडवांस मॉड्यूल में आता है सर ये हम एमएनआर क्यों करते हैं, पूरा उसमें कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है, फिर और एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन एस्टिमेशन एक्सपेंसेस रिटायरमेंट का गोल आया तो उसमें हर बार ये प्रॉब्लम होता है कि अभी खर्चे इतने हैं तो उसको मैंने पीवी से एफवी क्यों किया, पीएमटी क्यों नहीं किया बहुत कॉमन क्वेश्चन ये सब होता है, लाइक व्हेन माइंड रीचेस टू अ वेरी डिफरेंट लेवल नो तो ये सब कंफ्यूजन होते हैं, वो किसी का हमने पढ़ा था ना लाइक व्हाइल इन स्कूल और ऑल, किसी ने कुछ वो सही था नहीं था पता नहीं है, बट लाइक वो छोटी बिल्ली को जाने के लिए छोटा होल किया, बड़ी बिल्ली को जाने के लिए बड़ा होल किया, आई थिंक आइंस्टाइन या किसी का न्यूटन का ऐसा कुछ किसी का पढ़ा था ऐसा, नाम आइंस्टाइन का आ रहा है पता नहीं है ना ऐसा कुछ, बहुत बड़ी बड़ी चीजें सोचते हैं ना तो छोटी चीजों में गलतियां होती है। अच्छा अब ये 70% वैल्यू को मुझे कहाँ पहुंचाना है टाइमलाइन पे? इसको सर 18 पहुंचाना है, बिकॉज़ इसको मुझे दिस इज द मनी व्हिच विल मूव फर्दर फॉर 2 इयर्स एंड इसको फिर से ब्रेक करना है मुझे, तो ये 30% तो गया, अब मेरा वो तो 20 पे पहुंच गया, अब उसमें मुझे कुछ नहीं करना है, ठीक है, अब n इज इक्वल टू 2 लेना है यहां पर, बाय बाय
वो कहाँ लिखा है यहाँ पे क्वेश्चन में n by 2 यानी ये 18 अरे बोले टाइमलाइन ऊपर से ना देखो वी आर ऑन टू टाइमलाइन फिर से समझो 16th ईयर के एंड पे हमारे पास जो वैल्यू थी उसमें से हमने दो पार्ट किए 70 एंड 30 वो तो डिफेंसिव था तो डिफेंसिव तो हमने सीधा यहाँ पर ला दिया अब जो 70% था वो 18 साल के एंड तक पहुंचेगा उसमें से फिर से दो पार्ट होंगे राइट दैट इज डिफेंसिव एंड एग्रेसिव राइट सो दिस 70% शुड रीच टू 18 हाँ सर मैं यही पूछ रहा हूँ कि ऐसा ये क्वेश्चन में कहाँ लिखा है कि ये 70% जो है वो 18 इयर्स पे जाके फिर अलग होगा वो एवरी अल्टरनेट इयर्स यू कैन देखो एक तो अल्टरनेट ईयर लिखा है वो भी है बट अदर देन दैट इफ यू कैन इजीली अंडरस्टैंड कि मैंने 30% डिफेंसिव में डाल दिए तो बाकी के 70% कहाँ रहे नहीं वो तो समझ गया सर मैं हाँ फिर जैसे कि ये 16 से 18 अच्छा. को अपने को करना है एलोकेशन राइट right. वो कैसे पता चला ओके तो क्वेश्चन में ये क्लियरली लिखा हुआ है कि ही विल स्विच फ्रॉम एग्रेसिव मींस 30% एग्रेसिव से डिफेंसिव में लेके जाएगा एवरी अल्टरनेट ईयर सो पहला हमने 16 पे किया फिर से हमारे पास जो एग्रेसिव में पैसे पड़े उसमें से फिर से 30% हम कब शिफ्ट करेंगे एक साल के बाद मींस एवरी अल्टरनेट ईयर तो 16 पे हो गया तो अब 17 पे नहीं होगा अब 18 पे होगा ओके ओके सर राइट दिस 4,68,051 सबका आंसर ये आ गया अब चलो इसको हम स्प्लिट कर देते हैं एंड अब हम 18th ईयर पे आ जाते हैं 18th ईयर पे हमारे पास कितनी वैल्यू है 4,68,051 फिर से हम करते हैं 70 एंड 30 बताओ 70% वैल्यू कितनी है 3,27,637 ओके एंड 30% वैल्यू 140,416 Move further, अब फिर से ये वैल्यू को मुझे कहां तक पहुंचाना है 20 ईयर के एंड पे दो साल आगे बढ़ानी है इसको रेट कितना है 8% 163718 781 ठीक लिखा है चलो अब ये जो 70% वैल्यू उसे मुझे कहां पहुंचा अगेन 20 पे हाँ अब दो ही साल बचे ना इसको भी पीवी ले लेते एन इज इक्वल टू 2 कितना लेंगे 410987 अब हमारे पास ये जो पैसे है This is at the end of 20. This will go with full switch. Right? ये भी किसमें चला जाएगा? Defensive fund में चला जाएगा. So let us find out कि how many values have gone to defensive. ये सबसे पहली value defensive में गई. This second value which has gone to defensive and this third. ये तीन का total करते हैं. Right? So this is let's make a total 1 + 2 + 3 so that will let us know total amount which we do have at the end of year 20 in defensive. Batao. One nine two three two one.
हमारा जो कॉर्पस हमने ढूंढा था राइट, सो कॉर्पस वॉज 86 लाख, तो वो अचीव करने के लिए कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा and that is the answer. कुछ और सीखने मिलेगा. चलो let's read this question. You advise your client aged 31 years to accumulate corpus for retirement. The client already has in balanced mutual fund scheme 1.6 lakh which you advise to extend to achieve this goal. You advise him to start SIP of 5,000 every month till his age of 35 years. Thereafter increase the same to 7,000 per month till his age 40 years. Rupees 10,000 per month between 40 to 50 years and 15,000 per month between 50 and 56 years. Retire kab hona hai? Wo abhi hume pata chala. No. ठीक है. You advise him to switch 25% of outstanding balance mutual fund portfolio every year to liquid scheme from age 57. अब देखो हमने investment कब तक किया था? तो मतलब 56 को retire हो गया ना? नहीं नहीं. 60 को retire हो रहा है. Question में आगे पढ़ते हैं. अच्छा, 56 okay. तक उन्होंने investment किया. See this. 56 तक इन्वेस्टमेंट किया. यू एडवाइज हिम टू स्विच 25% ऑफ आउटस्टैंडिंग बैलेंस म्यूचुअल फंड एवरी ईयर टू लिक्विड स्कीम फ्रॉम एज 57. सो 57 से अब स्विचेस शुरू हो जाएंगे. सो दैट मींस 56 से 57 देयर इज स्टिल 1 ईयर गैप. मींस जिसमें कुछ नहीं हो रहा है, जो एक्युमुलेशन था वो सिर्फ ग्रो होगा. अब 57 से एवरी ईयर होने वाला है अंटिल फुल रिडेम्पशन ऑन रिटायरमेंट एज 60. हमने जैसे किया इसी तरह से स्विच करना है. हाउ मच ऑफ द रिटायरमेंट कॉर्पस वुड ही बी एबल टू एक्युमुलेट. सो ये क्वेश्चन मैं अभी सॉल्व नहीं कर रहा हूं. आई एम जस्ट गोइंग टू गाइड यू हाउ थिंग्स वुड गो. ही इज 31 राइट नाउ. टाइमलाइन पे अगर हम देखें तो उनके पास 1,60,000 रुपीज है. ही विल इन्वेस्ट 5,000 एवरी ईयर टिल हिज एज 35. कितने साल तक? 4 years. ठीक है. Now from 4 years. Yeah. From 35, he will invest 7,500 till his age 40. That means how many years? Again five. Five. Not again five. Pehle char tha, now five. All right. Matlab haan five. Correct. Now 10,000 per month from 40 to 50. How many years? 10 years. 10 years. And 15,000 from 50 to 56. Six years. ठीक है, perfect. ये mapping हो गया. So इस तरह से हम individually PV, PMT, FV what we would have answer भी मैं आपको दिखा रहा हूँ. That is going to be 1,01,947. इसके आसपास आपका answer होगा. Now important point is that 56 से 57 में कुछ नहीं हो रहा है. So your money will keep on growing. दो रेट यहाँ पर दिए. बैलेंस म्यूचुअल फंड का 9% है. सो 9% इज द रेट ऑफ रिटर्न. नाउ फ्रॉम 57 एवरी ईयर 25% विल बी केप्ट असाइड, जो हमने अभी प्रीवियस क्वेश्चन में किया वैसे ही.
and balance means remaining 75% will grow for one more year, then once again 75-25. इस तरह से आप retirement के end पे retirement तक पहुंचोगे at his age 60 and you will find out total accumulation of 1,35,00,000. So this is the question which you should try. We are not doing right now. Okay, move further. And you have one very big question. But somehow, ये जो function था, पहले question में काफी पूछते थे goal-seek function. Nowadays, they are not testing on this particular methodology. तो ये question from last में just observe करेंगे what to do with this. But goal-seek as a concept has gone away from our exam entirely. Okay, now this is one which is quite an interesting one to do. This accumulation and switches. Title से ही इसका नाम है accumulation and switches. Let's read this. The higher education cost per annum are rupees 3 lakh at present cost. The cost are escalating at 9% per annum. Mr. A estimates for his son that such funds would be required for 5 years after 6 years from now. Means 6 saal ke baad 5 saal ke liye ye paise chahiye. He starts accumulating funds immediately in a systematic manner every month in an equity mutual fund scheme. He would switch equivalent funds required for a particular year to liquid fund scheme 1 year in advance. The funds would continue to accumulate for a period up to the last switch to liquid fund. What should be the SIP amount in equity growth fund? Take 12% return from equity and 6% return from liquid. Interesting. Question to hamare paas. Aap ise read karo. We start solving it. So on the timeline, what I can see is ki education expenses ki requirement kis tarah se hai. So first withdrawal is at the end of batao 6th. First withdrawal is at the end of 6th year, right? Uske baad total kitne period ke liye chahiye mujhe 5 saal na. So 6th pe ek ho gaya. Then 7, 8, 9, and 10. 5 withdrawal ka mapping ho gaya. Okay, so this is the timeline, right? Based on which I would be requiring the expenses. Okay. Now question suggests that ki agar mujhe 6th year ke end pe kuch paise chahiye na, to main ek saal pehle hi liquid mein usko shift kar de raha hu. So my first switch will happen at the end of 5th year ke end pe kuch paise shift ho jayenge, which is going to meet my goal of 6th year. And similarly 6th pe 7th jitna, 7th pe 8th ka, and so on so forth. So that means you can understand 6, 7, 8, 9. So 9th year ke end pe mera last switch ho jayega liquid fund mein to meet the expenses of 10th year, right or not? और मुझे पूछा है कब तक मुझे इन्वेस्टमेंट करना है, व्हाट शुड बी दी एसआईपी अमाउंट इन दी इक्विटी ग्रोथ फंड एंड अच्छा पढ़ लेते हैं ना इसका एसआईपी कब तक है. लेट्स रीड द क्वेश्चन वंस अगेन. राइट, सो बाय रीडिंग द क्वेश्चन वी कुड आइडेंटिफाई कि लास्ट इन्वेस्टमेंट मेरा यहां तक होने वाला है. सो टोटल इन्वेस्टमेंट पीरियड इज 9 इयर्स. फाइन, तो मेरे लिए लाइक व्हाट इज द रिक्वायरमेंट कि इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा. सी आई हैव टू फाइंड आउट कि इक्विटी में से कितनी अमाउंट स्विच करनी है मुझे, राइट? ये हमारे लिए एकदम नोन मेथड हो गई, इट इज नॉट अननोन, पहली बार नहीं है. सो लेट अस फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड आउट द अमाउंट टू बी स्विच्ड. तो उसके लिए मैं आपको दिखाता हूं हाउ थिंग्स गो. तो सबसे पहले प्रेजेंट वैल्यू. So, पहले साल का जो एक्सपेंडिचर उसे ढूंढते हैं. सो हाउ मच इज द एजुकेशन कॉस्ट राइट नाउ? 3 लाख. ठीक है,
एंड द फर्स्ट एक्सपेंडिचर इज एट द एंड ऑफ सिक्स्थ ईयर. आज रेट आप बताओ, रेट बताने की बारी आपकी, मैं नहीं बताऊंगा एक भी रेट. 9% है, 9% पर है ना. अच्छा, कॉस्ट एस्केलेशन 9% है ना, राइट. टुडे इज नॉट द रेट डे फॉर मी, एंड लेट अस फाइंड आउट एफवी. ये मेरा हुआ रिक्वायरमेंट एट द एंड ऑफ सिक्स्थ ईयर, करेक्ट. अब उसके लिए मुझे स्विच करना है अ ईयर इन एडवांस इन लिक्विड फंड. सो इसको मैं दो मेथड से कर सकता हूँ. चलो पहले तो इसको मैं एफवी ले लेता हूँ. एन इज इक्वल टू जस्ट वन ईयर एंड आई बाय वाई लिक्विड का कितना है? 6. ओके, लेट्स फाइंड आउट पीवी. 474650. सो अंडरस्टैंडेबली मुझे फिफ्थ ईयर के एंड पे इक्विटी में से इतने पैसे विथड्रॉ कर लेने हैं. Or else I could have done this way also. This divide by 1.06 also would have given me the same answer. ये आपको जो भी पसंद आए वैसे करो. But yes, हमको ये amount लानी है. Similarly, चलो मुझे अब finally अब सब amount लिखाओ. मैं नहीं लिख रहा हूँ. मैं सिर्फ final amount लिख रहा हूँ. So fifth year के end पे the first amount मैं लिख रहा हूँ. चलो fifth year के end पे मुझे चाहिए 4,74,650 to be withdrawn from equity. 6, 7, 8, 9, 1 by 1 मुझे सब अमाउंट्स आप मुझे बताओ जो मुझे इक्विटी में से विड्रॉ करनी है. फाइन, सो दिस आर ऑल द विड्रॉवल्स फ्रॉम इक्विटी फंड एज यू हैव कैलकुलेटेड, राइट. ये सब विड्रॉवल्स है इक्विटी फंड में से करने के लिए. फाइन, नाउ फाइनल स्टेप एज वी नॉर्मली डू. अब ये भी हमको आता ही है. Present value of requirements is equal to present value. Present value of investment. क्योंकि यहाँ ऐसा क्यों करना पड़ा? Because यहाँ पर मेरे पास कोई matching point है नहीं. Because my investment is on and withdrawals have already started. तो इसको हम क्या बताते हैं? Overlapping concept बताते हैं. Overlapping है यहाँ पर. No worries. Everything is compared at zero. So present value of requirement is equal to present value of investments. ठीक है. चलो शुरू करते हैं. CF0 is equal to 0. ये हो गया. फिर C1 is 0 and frequency is equal to 4. है ना? पहले चार साल तक तो कोई withdrawal है नहीं. फिर देखो इसको डालो. C2, C3, C4, C5 and C6. NPV ढूंढनी है. But I क्या लेंगे? ये interesting है. आई तो 12 लेंगे ना. क्वेश्चन में 12% है कहीं पे? है, इट इज देयर. यस, 12%. अब इसमें इन्फ्लेशन की इफेक्ट नहीं देनी है. क्यों? बिकॉज़ ऑलरेडी हम ये सब कैलकुलेशन किए, उसमें इन्फ्लेशन की इफेक्ट दे चुके हैं. सो दीज आर द एक्चुअल रिक्वायरमेंट्स. सो 12% से डिस्काउंट करके एनपीवी फाइनली ढूंढ लो. सो दैट इज द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ऑल रिक्वायरमेंट्स. One two seven six four one two. Done. So this is the present value of all requirements. Okay, let's move on and find out the final answer. So now PV is equal to 1276412. N is equal to 9 into 12. I by Y is equal to monthly nominal rate of 12%, and let us find out PMT in beginning mode. That's it. ये हमारा answer. और answer आ जाने से we'll conclude this session.
एक मिनट सर. हाँ ठीक है, है टाइम हो गया मेरे पास. 64 माइंड में बन जाती है क्वेश्चन की तो हमारे लिए चीजें बहुत आसान होती है. फाइन, सो वी एंड टुडे सेशन. Any doubt? Yes, sir. 1 minute.